अगर इस आदमी ने गलती से भी कभी भी किसी भी लड़की को देख लिया तो ये तुरंत वहीं का वहीं मर जाएगा। लेकिन आखिर क्यों? दरअसल ये है अफ्रीका का रहने वाला 72 साल का कैलिस्ट। ये अपने गांव से बहुत दूर जंगल में एक लकड़ी की कुटिया बनाकर रहता है। 16 साल की उम्र के बाद आज तक इसको किसी ने नहीं देखा, क्योंकि इसने अपनी झोपड़ी के चारों ओर इस तरह की लकड़ी की एक दीवार बनाई है ताकि कोई भी लड़की अंदर ना आ सके। लेकिन आखिर लड़की को देखने मात्र से यह इंसान कैसे मर जाएगा, चलिए जानते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप भी हनुमान जी के सच्चे भक्त थे तो अभी के अभी इस वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में हर हर महादेव लिखना ना भूले। दरअसल इसको गाइनोफोबिया नाम की एक बीमारी है, जिससे ये लड़की के बारे में सोचने मात्र से कांपने लगता है।